अगर आपके भी आईफोन है, उसका पैनल टूट गया है या फिर उसमें रिंगर की आवाज़ बंद हो गई है, पूरा फ़ोन साइलेंट हो गया है, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं शिव शक्ति मोबाइल से। आज हमारे पास आया था आईफोन 14 प्लस, जिसमें रिंगर की प्रॉब्लम थी और उसका जो बैक पैनल होता है वो बिल्कुल ही ब्रोकन था। तो अपन ने बैक पैनल चेंज किया। उसके बाद में इसका जो रिंगर का प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम सोल्व किया। पूरा डायग्नोस्टिक करने पे पता चला कि इसकी जो रिंगर आईसी होती है उससे प्रॉब्लम थी। रिंगर आईसी चेंज करके अपन ने फ़ोन को वापस नया जैसा कर दिया है। अगर किसी भी भाई के ऐसे फ़ोन रिपेयर करवाना है तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं शिव शक्ति मोबाइल शॉप।